सुकना को आत्मा बदलने का जादू। तुम्हारी इतनी हिम्मत की मेरी आत्मा को छुआ। इस ना समझ के साथ तूने मेरी बेइज्जती की है, तो इस बार माफ करता हूँ, अगली बार नहीं छोड़ूंगा। अपनी औकात में रहा करो, बेवकूफ कहीं के। देसी बालक गामा के हम, देसी बालक गामा के।